अगर आप लो बजट में यूट्यूब के लिए माइक ख़रीदना चाहते हो तो ये बेस्ट माइक है आपके लिए। ये ग्रेनारो का माइक है जिसे मैंने ऑनलाइन अमेज़न से मंगाया है। ये सस्ता एंड चीप है। इसको अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले इसमें देखते हैं क्या क्या फ़ीचर्स हैं। HD साउंड क्वालिटी, इंटीग्रेटेड नॉइस रिडक्शन, रिवॉल्वर मोड है और इसमें लॉन्ग बैटरी लाइफ, पोर्टेबल, वाइडली कंपैटिबल और इसमें कई सारे नॉइस कैंसिलेशन आपको अवेलेबल हैं। वायरलेस माइक्रोफोन। चलिए इसको खोलते हैं, देखते हैं इसके अंदर किस टाइप का माइक निकलता है। यहाँ से इसका अगर आप यूट्यूब करना चाहते हैं तो आपके लिए लो बजट में बहुत ही बेहतरीन एंड शानदार माइक है, जिससे आप बाहर जाके कहीं भी आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं। और ये इसका ग्रेनारो का कुछ इस टाइप का बॉक्स है जिस पे ग्रेनारो वायरलेस माइक्रोफोन लिखा है और ये इसमें 2 ग्रीन लाइट एंड बैटरी का सिंबल दिखाई दे रहा है और इसमें ग्रेनारो का लोगो लगा हुआ है। चलिए इसको ओपन करते हैं। ये देखो भाई, इस तरह से ये वायरलेस माइक ग्रेनारो का है, जो कि आपको ब्लॉगिंग और वीडियो बनाने में आपको मदद करेगा। और ये सस्ता एंड चीप माइक्रोफोन है जिसे आप मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। ये इसमें एक रिसीवर मिलता है जिसको आपको मोबाइल में कनेक्ट करना है और ये इसमें एक चार्जिंग के लिए इसमें सी टाइप प्लग दे रखा है। इसको हम खोलते हैं। ये देखो, इसमें ये सी टाइप, इससे आप चार्ज कर सकते हैं माइक को। और एक इसमें अगर आपकी नॉइस वगैरह आ रही है तो ये आपको काफ़ी हेल्पफुल करेगा। और ये इसका मेन माइक्रोफोन है जिसे आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं और इसको ईजिली कैरी कर सकते हैं और इसको कहीं भी आप ले जा सकते हैं। एक ये इसमें नॉइस, बाहर की जो भी वॉइस आती है एक्स्ट्रा, वो ये आपको नॉइस करने में मदद करेगा। ये कुछ इस तरह से ग्रेनारो का माइक है। अगर आपको लो बजट में माइक चाहिए बेस्ट क्वालिटी का तो आप इसको मंगा सकते हैं। कमेंट में ज़रूर बताएं ये माइक कैसा है और आपके लिए कितना यूज़फुल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।